काइनात की सुरुवाद से, सृष्टी के आरम से, इनसान और कुदरत के रिस्तों की बहुत खास एमियत रही है। इनसान ना हो तो कुदरत क्या, और कुदरत ना हो तो इनसान का क्या मतलब। मनुस्य और प्रकृति के इनी संबंधों पे बहुत पूराने समय से और आज भी और मुझे लगता है आगे भी और हमेशा कविताय लिखी जाती थी, लिखी जा रही हैं और लिखी जाएंगे। ऐसे ही एक शांदार कविता है, छायवादी कभी सुमित्रा नंदन पंत की, पंत को प्रकृति का सुको मार कभी कहा जाता है, प्रकृति की बहुत ही सुक्षम समझती, आए सुनते हैं सुमित्रा नंदन पंत की कविता। सुन्दर है विहक, सुमन सुन्दर, मानाव तुम सबसे सुन्दर तम सुन्दर है विहक, सुमन सुन्दर, मानाव तुम सबसे सुन्दर तम निर्मित सबकी तिल शुष्मा से तुम निखिल सुरुष्टी में चिर अनुपाँ तुम निखिल सुरुष्टी में चिर निरुपाँ योवन ज्वाला से विश्ठित तन म्रिदुत्वच सौंदर्य प्ररोह अंग नियोच्छावर जिन पर निखिल प्रकृत चाया प्रकाश के रूप रख सुन्दर है विहक, सुमन सुन्दर मानव तुम सबसे सुन्दर तम धावित क्रिश्मील सिराओं में मदिरा में मादग रुथिर्थार आखें हैं दो लावण्य लोग स्वर्मे निसर्ग संगीत सार प्रिथुर उरोज जूसर सरोज द्रडबाहु प्रलंब प्रेम बंधन पिनोरु सकंध जीवन तरुके कर, पद, अंगुली, नक्सिक सोभाद सुन्दर है विहक, सुमन सुन्दर मानव तुम सबसे सुन्दर तम योवन की मानसल स्वस्थ कंध नव युग्मो का जिवनोत सर्क अहलाद अखिल सुन्दर्य अखिल अहलाद अखिल सुन्दर्य अखिल आह प्रेम का मधुर स्वर्क आशा अभिलास उच्चा कांग्षा उद्यम अजस्र विग्नो पर जय विश्वास असद सदका विवेक द्रढ शद्धा सत्य प्रेम अक्षय सुन्दर है सुमन व्यग सुन्दर मानाव तम सबसे सुन्दर तम मानसी भूतियां ये अमन्द सहर्दैता त्याद सहानुत हो स्तंब सभ्यता के पार्थिव संस्कृति स्वर्गिय स्वभावपूर्थि संस्कृति स्वर्गिय स्वभावपूर्थि मानो का मानो पर प्रत्य परिचय मानवता का विकास विज्ञान ज्यान का अन्वेशन सब एक एक सब में प्रकास सुन्दर है वियक सुमन सुन्दर मानो तुम सबसे सुन्दर तम प्रभुका अनन्त वर्धान तुम्हे उपभोग करो प्रतिक्षण नवनव क्या कभी तुम्हे है त्रिभुवन में यती बने रह सको तुम मानो सुन्दर है वियक सुमन सुन्दर मानो तुम सबसे सुन्दर तम बहुत बहुत धन्यवाद चिंदर तेश कर दो करिंदर कर दो कर कर दो झाल झाल